वंदे भारत ट्रेन कई दिनों से रखी हुई थी। एक बड़ा बाज उस पर अपना घोंसला बनाता है, फिर उसी घोंसले में अंडे देता है और कुछ दिनों में अंडों से नन्हे चूजे निकलते हैं। बाज खुश था। एक दिन बाज दाना लेने जाती है, तभी अचानक वंदे भारत ट्रेन चल पड़ी और काफी दूर निकल गई। जब पंछी आता तो देखता है कि वंदे भारत ट्रेन वहां नहीं होती है। बाज अपने बच्चों को हर तरफ ढूंढने लगता है। वंदे भारत ट्रेन जा चुकी थी। बाज उदास एक पेड़ पर बैठी होती है। तभी वही वंदे भारत ट्रेन उसी स्टेशन पर वापस आई। बाज खुश हो गई और फिर बाज ने अपना घोंसला पेड़ पर बना लिया और फिर बाज रोने लगी। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।